और मेरा मिठू यहाँ के बैठा हुआ है। प्रणाम मिठू। मिठू प्रणाम। मिठू अपना पैर नहीं छूने देता है, देख सकते हैं आप लोग। मिठू अपना पैर ही नहीं छूने देता है। मिठू तुमको प्रणाम कर रहे हैं ना? प्रणाम मिठू, दोनों पैर को। ये देखिए, ये बोल रहा है, ये ना करने के लिए बोल रहा है कि नहीं करना है। देखिए क्या करें, जो तुम प्रणाम कर रहे हैं ना, तुमको प्रणाम कर रहे हैं ना। प्रणाम मिठू, प्रणाम मिठू। पैर छू रहे, तुम्हारा पैर छू रहे मिठू। देखिए ये बोल रहा है मत छुओ मत छुओ मत छुओ, है ना मिठू। इसको बस सहलाओ ऐसे। मिठू मेरा कितना सुंदर प्यारा मिठू है। क्या हुआ, क्या हुआ मिठू? सो जाओ, ऐसे सो जाओ, सो जाओ, ऐसे सो जाओ। हाँ सो जाओ, इधर मेरे तरफ देखो, सो जाओ ऐसे। देखे मिठू, देखे मिठू, तुम्हारा आँख क्यों ऐसे रेड रेड दिख रहा है मिठू? मिठू सो जा, सो जा, सो जा, ऐसे सो जा। चलो सो जाओ, सो जाओ, ऐसे सो जाओ, सो जाओ। मेरा मिठू बताएगा कि प्रणाम कैसे किया जाता है। मिठू प्रणाम कैसे किया जाता है? ऐसे करते हैं मिठू। मिठू फिर से बताओ। अच्छा खुजला लो, इसके बाद फिर बताना ना। प्रणाम कैसे किया जाता है? ऐसे किया जाता है मिठू। फिर से बताओ, फिर से अच्छे से बताओ। ऐसे करते हैं मिठू। कैसे प्रणाम किया जाता है बताओ मिठू, बता दो। ऐसे किया जाता है मिठू, ऐसे प्रणाम किया जाता है मिठू। मिठू मेरा बहुत संस्कारी मिठू है। ऐसे फिर से करके दिखाओ मिठू। है फिर से करके दिखाओ। ये देखिए ये क्या हुआ, क्या हुआ मिठू? परेशान कर रहे हो, क्या करें? ऐसे करें, ऐसे ऐसे करें, कैसे करें, क्या करें? सहलाने के लिए कह रहा है। ऐसे करें मिठू, कैसे करें? अरे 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 देखो देखो देखो, उधर कहाँ जा रही है मिठू। तुमको ऐसे करें, ऐसे करें मिठू को, ऐसे करें। बोलो कुकड़ू कू, बोलो बोलो कुकड़ू कू, कुकड़ू कू, कुकड़ू कू, कुकड़ू कू।